दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Redmi 8 मोबाइल का एयर स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसका सिम ट्रे निकाल ले। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक ढक्कन खोल दे। तो दोस्तों जिस तरह तरीका आपको इस वीडियो में बताया गया है बिल्कुल उसी तरह आपने इसका बैक कवर खोलना है। और दोस्तों खोलने के बाद इसको ज़्यादा खींचना नहीं है क्योंकि इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर का रिबन लगा होता है। तो इस रिबन का जैक जो होता है वो निकाल दे और इसको एक साइड पर रख दे। रिबन का जैक निकालने के बाद इसके ऊपर हिस्से वाले के जो पेच है वो खोल ले और इसके ऊपर हिस्से के जितने भी पेच है सारे खोलने, एक भी पेच बाकी ना रहे क्योंकि अगर आपने एक भी पेच बाकी रह दिया तो ये फिर नहीं खुलेगा और अगर आप ज़ोर दोगे तो इससे आपका ये कवर भी टूट सकता है। तो ये खोलने के बाद इसको फिर भी खींचना नहीं है क्योंकि इसमें ये नीचे वाला भी जैक लगा होता है ये रिबन का, फिंगरप्रिंट सेंसर का। तो इसको उतार कर इसके कवर को साइड पर रखते। दोस्तों सबसे पहले आपने इसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट करना है कि इससे करंट वगैरह ख़त्म हो जाए। बैटरी को डिस्कनेक्ट करने के बाद ब्लेड या तेज़ चीज़ ले ले चिमटी, उससे ये आप देख सकते हैं ये ऊपर एयर स्पीकर लगा होता है तो इसको निकाल दे। दोस्तों अगर ये ख़राब है तो आप किस तरह भी निकाल सकते हो, अगर ये ठीक है तो आप इसको थोड़ा सा गर्म कर दे हीट गन या वगैरह से। अगर हीट गन नहीं है तो फिर एहतियात से इसको निकाल दे कि ये टूट ना जाए। तो इसको निकालने के बाद आप इसको साफ़ भी कर सकते हैं। अगर इसकी आवाज़ स्लो हो तो आप इसको साफ़ कर दें। अगर तो गर्द वगैरह इसमें चला गया हो, अगर सफाई से ना हो तो फिर इसमें ये नया लगा दे। तो दोस्तों एयर स्पीकर नया लगाने के बाद इसका जो कवर है तो सबसे पहले इसमें जो रिबन है उसका जैक मेन बोर्ड में लगा दे और उसके बाद इसका कवर जो है इस मोबाइल पर रख कर थोड़ा सा ज़ोर दे दे तो ये खुद ब खुद बैठ जाएगा। जब ये पूरी तरह बैठ जाए तो पर इस पर पेच लगा दें। तो दोस्तों आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आप इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे क्योंकि अगर आपने बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। तो दोस्तों पेच लगाने के बाद बैक कवर में जो फिंगरप्रिंट का रिबन है तो उस रिबन को, इस रिबन का जैक ये फिंगरप्रिंट में लगा दे। और दोस्तों इसको ज़्यादा दूर नहीं रखना है क्योंकि ये टूट भी सकता है। इसके बाद इसको बैक कवर को मोबाइल पर सीधा रख कर इसको थोड़ा सा ज़ोर दे दें तो ये खुद ब खुद बंद हो जाएगा, ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।